हेलो गाइस, मैं आशीष कुमार स्वागत करता हूं आपका आर एन नर्सिंग क्लासेस में। मेरा पहला वीडियो है और आई होप आपको पसंद आएगा। मैं आपके साथ में क्लिनिकल इमरजेंसी से रिलेटेड टॉपिक्स शेयर करूंगा, प्रोसीजर्स शेयर करूंगा और मैंने आज लंग साउंड के ऊपर टॉपिक तैयार किया है जिसमें मैंने वीडियो भी ऐड किया है ताकि आप साउंड के अकॉर्डिंग फाइंडिंग कैसे पता करें कि ये साउंड कौन सा साउंड है। लंग्स को हम अस्कल्टेट करके देखते हैं, बायलेटरली अस्कल्टेट करेंगे। तो पहले तो हमें नॉर्मल लंग्स के अंदर क्या क्या चीज़ ऐड होती हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। तो नॉर्मल लंग्स के अंदर प्रेजेंट होता है ट्रेकियल साउंड, ब्रोंकियल साउंड, ब्रोंकियोवेस्कुलर साउंड और वेस्कुलर साउंड। ये सभी चीज़ें नॉर्मल लंग साउंड में प्रेजेंट होती हैं और एबनॉर्मल लंग साउंड में एब्सेंट होती हैं या फिर डिक्रीज रहता है, उनका वॉल्यूम डिक्रीज रहता है। लेकिन ब्रोंकियल साउंड प्रेजेंट होता है इसके अंदर। तो फर्स्ट वन इसमें रहेगा ब्रोंकियल ब्रीथ साउंड, सेकंड रहेगा क्रैकल साउंड। क्रैकल्स में दो टाइप्स होते हैं, क्रैकल्स कोर्सी और क्रैकल्स फाइन साउंड। थर्ड रहेगा इसमें डिमिनिज्ड ब्रीथ साउंड। फोर्थ रहेगा इसमें व्हीजिंग साउंड। फिफ्थ प्लूरल लब साउंड। ब्रोंकाई साउंड, स्ट्राइडर साउंड और वेस्कुलर ब्रीथ साउंड रहेगा। अब मैंने इसमें वीडियो ऐड किया है तो प्लीज़ आप इसको सुने। ईयरफोन का यूज़ करना पड़ेगा। तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। थैंक यू।